जंगल में गर्मियों का मौसम आ गया था और बरसात का मौसम भी आने ही वाला था। जंगल के पक्षी जानते थे कि बारिश के मौसम में जंगल में कितनी अधिक वर्षा होती है और हमें अपना घर सही कर लेना चाहिए। जिनका घर कच्चा है वे लकड़ी का पक्का और मजबूत मकान बना लें। सारी चिड़िया इसी घर बनाने में व्यस्त हो जाती हैं। इसी जंगल में टुनटुनी चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया चिड़िया भी रहा करती हैं। गुड़िया बेटा, चलो हम लोग भी जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी कर लेते हैं और बारिश आने से पहले एक मजबूत पक्का घर बना लेते हैं। मम्मा, इस बार आप मुझे भी घर बनाना सिखा देना। हाँ बेटी, अब आपके भी सीखने के दिन है, मैं आपको घर बनाना सिखा दूंगी। फिर वे माँ बेटी जंगल से लकड़ियाँ लेने चली जाती हैं। गुड़िया बेटा, सूखी और मजबूत लकड़ियों की खोज करो, इससे घर मजबूत बनकर तैयार होता है। ठीक है मम्मा, मैं सूखी मजबूत लकड़ियाँ ढूंढती हूँ। फिर गुड़िया जैसे ही थोड़ा आगे जाती है उसे लकड़ियों का एक गट्ठर पड़ा दिखाई देता है, जिसे देखकर गुड़िया बहुत ही ज्यादा खुश होती है और अपनी मम्मा को आवाज देती है। मम्मा मम्मा, जल्दी आए, मुझे कटी हुई लकड़ियाँ मिल गई है। मम्मा मम्मा। गुड़िया की आवाज सुनकर मम्मा चिड़िया उसके पास आ जाती है। गुड़िया बेटी, ये लकड़ियाँ तो किसी ने काट कर रखी हुई है। लगता है कोई पक्षी लकड़ियाँ को यहाँ रखकर भूल गया है। चलो हम ये लकड़ियाँ ले जाते हैं। फिर मम्मा चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया चिड़िया लकड़ियों का गट्ठा उठाकर घर बनाने के लिए जंगल में जाती हैं। देखो गुड़िया, बन गया ना इतनी जल्दी हमारा आलीशान घर। देखा बेटा, लेकिन इसमें मेहनत बहुत ज्यादा लगी है, लेकिन हमारा घर बन गया। ऐसे ही दोनों माँ बेटी मिलकर अपना घर बनाकर तैयार कर लेती हैं। कालू जी, हम लुट गए, बर्बाद हो गए। हमारी लकड़ियाँ कोई चुरा कर ले गया जो हमने बचा के रखी थी काट के जंगल में। ना जाने कौन ले गया। अरे गोरी, तुम चिंता बिल्कुल भी मत करो, चलो चलकर लकड़ियाँ ढूंढते हैं। उसके बाद में कालू कौवा और गोरी कौवी तोते के पास जाते हैं और उससे पूछते हैं। अरे तोते, तुमने मेरी लकड़ियों का गट्ठा तो नहीं चुराया? अगर चुराया हो तो तुरंत निकाल के दे, वरना हम तुझे बहुत मार मारेंगे। अरे नहीं कालू जी, मैं भला क्यों आपका लकड़ियों का गट्ठा चुराऊंगा? बल्कि मैंने आपके लकड़ियों का एक गट्ठा जाते हुए टुनटुनी चिड़िया को देखा था और साथ में उसकी बेटी गुड़िया भी थी। उस छोटी चिड़िया की इतनी हिम्मत कि वो मेरे लकड़ियों का गट्ठा चुराए। मैं उसे नहीं छोड़ूंगी कालू जी, आप मेरे साथ चले, मैं उसकी जान निकाल लूंगी। हाँ गोरी, तुम बिल्कुल सही कह रही हो। चलो उस टुनटुनी को मजा चखाते हैं। टुनटुनी, तुम ये मेरी लकड़ी चुरा कर लाई हो, तुमको शर्म नहीं आई मेरी लकड़ी चुराते हुए? रुको, मैं तुमको अच्छे से आज बताऊंगी। हाँ टुनटुनी, तुझे कौवे की लकड़ी चुराते हुए डर नहीं लगा? तुझे पता नहीं है क्या कि कौवे कितने खतरनाक होते हैं? मैं तेरी बच्ची को अभी खा जाऊंगा, नहीं तो मेरी लकड़ी जल्दी से दे दे। टुनटुनी को अब याद आता है कि अच्छा, जंगल से जो उसने लकड़ी घर बनाने के लिए उठाई थी वह इन दोनों की है। वह सोचती है कि अब वह क्या जवाब दे। फिर वह सोच समझकर बोलती है। कालू जी और गौरी जी, मुझे नहीं पता था कि वो लकड़ी आप लोगों की है। वो वहाँ पड़ी थी, हम उसे उठाकर घर बना लिए। हमें माफ कर दीजिए, हम आपको दूसरी लकड़ी दे देंगे। लेकिन कालू कौवा और गोरी कौवी एक भी टुनटुनी की नहीं सुनती हैं और वे लोग खूब गुस्सा होकर टुनटुनी को घर से मारकर निकालकर फेंक देते हैं। टुनटुनी बेहद निराश होती है।
टुनटुनी और गुड़िया सोचते हैं कि अब वह बारिश कैसे बिताएंगे। फिर उन्हें याद आता है कि उनकी मम्मा तो मिट्टी का घर बना लेती है। फिर वह उनके पास जाने को बोलती है। गुड़िया बेटा, आप जाओ और अपनी नानों को बुला लाओ, मिट्टी का अच्छा घर बना लेती हैं, हम दोनों उसी में गुजारा करेंगे। गुड़िया अपने नानों के पास आती है और उनसे अपनी सारी परेशानी बताती है कि किस प्रकार उनका घर छिन गया है। उनकी नानी उनसे कहती है, गुड़िया बेटा, इसमें दोष तुम्हारा और तुम्हारी मम्मा का ही है। अगर तुम बिना पूछे किसी का सामान लोगे तो ऐसा ही होगा। चलो मैं घर बना देती हूँ। फिर गुड़िया नानों को लेकर अपने साथ आ जाती है और उसकी नानों उसके लिए मिट्टी का प्यारा सा घर बनाना शुरू कर देती है और जल्दी ही जल्दी उनका घर बनकर तैयार हो जाता है। टुनटुनी बेटा, मैंने ये घर तो बना दिया है, लेकिन यह घर मिट्टी का है, इसीलिए ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा। तुम जल्द से जल्द लकड़ी इकट्ठी करके नया घर बनाना शुरू कर दो। अब मैं चलती हूँ, तुम लोग अपना ख्याल रखना। हाँ हाँ माँ, मैं बहुत ही जल्द घर बनाना शुरू कर दूंगी। आप जाएं और अपना ख्याल रखना माँ, हम लोग बहुत जल्द आपसे मिलने आएंगे। आप अपना ख्याल जरूर से जरूर रखिएगा। फिर नानी चिड़िया चली जाती है। कालू जी, गर्मी के मौसम में इस घर में कितनी गर्मी लगती है। मुझे चिड़िया का मिट्टी वाला घर चाहिए, चलो उससे छीनते हैं चल के। फिर कालू कौवा और गौरी कौवी मिलकर टुनटुनी का घर छीन लेते हैं और उससे कड़वी कड़वी बातें सुनाकर वहां से भगा देते हैं। टुनटुनी, तू जा और उसी वाले घर में रह, मुझे अपना कच्चा मिट्टी का घर दे, मैं इसी में रहूंगा और यहीं पर हमेशा रहूंगा। फिर टुनटुनी जाकर अपने बनाए हुए लकड़ी के घर में रहने लगती है। टुनटुनी जानती थी कि मिट्टी का घर बरसात में गिर जाएगा। वह वहां से चली जाती है और कालू कौवा गौरी कौवी उसी घर में रहने लगते हैं। एक दिन तेज बारिश होती है और उनका घर गिर जाता है। कालू कौवा और गौरी कौवी दबकर उसी में मर जाते हैं। आप लोगों को स्टोरी कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।